फाइनल आवाज ना मैं सुनाता हूँ, देखो तुम्हें आप भाई क्या आवाज। वही तो बात है भाई, आना बंद हो जाओ चुके चुके। तो भाई इंट्रो शूट हो चुका है, करीबन 1-1.5 घंटा हो गया इंट्रो शूट करते करते हैं। गुड मॉर्निंग। समय हो रहा सुबह के 10 बज रहे हैं और मैंने लगवाया है पहले ये देखो, क्योंकि मैंने वाइजर लगवाया था तो वाइजर के ऊपर जो नीचे का मेरा चैनल था वो और गोकू लगवाया भाई, मुझे बड़ा प्यारी सीरीज लगी थी। तो निखिल अपन चलते हैं भाई, आज करना है इंट्रो शूट, क्योंकि मुझे थोड़ा इंट्रो अपना चेंज करना है। और चलते हैं। साइलेंसर की आवाज़ सुनोगे भाई एक बार? इनको साइलेंसर की आवाज़ सुना दो, देखो भाई। आवाज क्या आ रही है भाई? बढ़िया एकदम आवाज आ रही है यार साइलेंसर की। तो अपन चलते हैं, रेड सिटी चलें, रेड सिटी चल रहे है नहीं? तो बैठ चलते हैं, कैमरा पीछे करते हैं थोड़ा सा। तो गाइस प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, क्योंकि यार बहुत दिन हो गए। बाइक तो बिल्कुल मजेदार हो गई है अब यार, क्योंकि इतना बढ़िया पिकअप हो गया ना बाइक का। क्योंकि क्या होता है ना, देखो उसके अंदर ना होते हैं, मेरे वाली जो बाइक है ये, इसके अंदर है 3 होल, मतलब एग्जॉस्ट के अंदर जो होता है। अब मैंने क्या करा था कि इसकी जो एक ही जो परत होती है ना, वो हमेशा एग्जॉस्ट से फेंक दी, बस एक डीबी किलर लगा हुआ रहता है, छोटा सा अटैच रहता है एक से ही। अब तीनों जो है मैंने बाहर निकाल दिए हैं, वो तीनों की जो एग्जॉस्ट है वो बाहर निकल ली है और ऐसे कर रही है आवाज जैसे अपनी हार्ले वगैरह करती है ना, वैसी आवाज आती है इसमें से अब यार, बड़ी प्यारी आवाज आवे। तो चलते हैं अपन, ये देखो क्या प्यारी आवाज आ रही है। और मार्केट में यार भीड़ ज्यादा हो रही है, निकलना आफत हो जावा है यार यहाँ से, शाम को तो बहुत ही गंदा हाल हो जावा है। और अभी यार थोड़ी देर में जाएंगे, कपड़े वपड़े भी लेके आने हैं यार मुझे, तो मैं कपड़े ले। ओ बच्चे बेफालतू की भग रहे हैं, दिखे कौन ही इन्हें, पर यार बालक हैं, क्या है बालक यार। मुझे समझ आ रही है सुबह सुबह इतनी भीड़ कैसे है भाई, इतना ज्यादा रश कैसे है? हाँ कल का परसों का दशहरा है तो बस, और कुछ ना है भाई। गाड़ी निकल रही है ना, मजा खड़ा कर रही है, जैसे देखने वाले भी देख रहे हैं बाइक को करना कौन सी जा रही है। अरे यार मजा आ गया। साइलेंसर ना, साइलेंसर अच्छा हो गया इसका, मुझे अच्छा लगा। और साइलेंसर जो है बढ़िया है। और अपन अभी चाय पिएगा निखिल? चाय पिएगा? हैं? अब चाय पीने से हैंग, मैं दारू पीने के लिए नहीं कह रहा, जो तेरा हैंग का नाम वो होएगा। अगले दिन होता है। हाँ अच्छा, कन्नी तो दांत पाड़ रहा। और भाई देखो क्या आवाज आ रही है बाइक की, मजेदार एकदम। वाह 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 वाह, क्या आवाज आ रही है भाई, क्या आवाज आ रही है, मजा आ गया। A few moments later. अबे अपनी वही वाली दे हमें। हाँ ये वाली ना ये वाली दे, ड्राई फ्रूट वाली, ड्राई फ्रूट रबड़ी खाएंगे। ये वाली बेटे बंद होगी ना, ये दोबारा चालू हुई है, निकले बंद हो गया। बंद नहीं हुई थी, आना बंद हो गई। तो वही तो बात है भाई, आना बंद हो जाओ चुके चुके। तो भाई इंट्रो शूट हो चुका है, करीबन 1-1.5 घंटा हो गया इंट्रो शूट करते करते। यही है ये, मजाक मत कर भाई। तो ला मुझे राजभोग दे दे, इसको ये दे दे, ले निकल तो इसको खा ले। बात क्या हुई ना, कल रात में हो गया लफड़ा, कल हाँ परसों वाले दिन तो ट्रेन में बंद कर दिया पूरी रात आज तुझे। सबको क्यों? लफड़े में एक तो जाम केस बन गया ना, बादाम ही बादाम लग रहे हैं इस पे देख। तो उसके चक्कर में माल भूल गया क्या लेना था क्या नहीं लेना था। तो गाइस यार इन भाइयों ने हेल्प करी है, थैंक यू भाई सभी भाइयों को है। इन भाइयों ने हेल्प करी है भाई मेरी वीडियो बनवाने में, और इंट्रो पूरा शूट हो चुका है। मयूरी ने शूट करी है भाई मेरे वीडियो, क्योंकि यार दोस्त आए नहीं सारे, वो का नाम है कहीं बाहर गए। थैंक यू भाई, थैंक यू सबको यार। चले जाओ है भाई, आराम से रहियो। आ जाएंगे मनीष, ओ सॉरी निखिल, बैठ
सीधा बेटा, सीधा निकाल ले, सीधा सीधा करके निकालियो। तो गाइस हम चलते हैं वापस घर की तरफ और ये आ रही है एसयूवी। तो इंट्रो हो चुका है शूट, क्योंकि थोड़ा बहुत रह गया था रनिंग वाला है सिस्टम। तो दोस्त आए नहीं सारे फ्रेंड्स, वो कहने लगे भाई कुछ काम है। मन की कोई ना भैया, पहले काम जरूरी है यार, काम भी तो जरूरी है यार। और अपन चलते हैं अब घर की तरफ। और आवाज देख रहे हो ना बाइक की कैसा आ रही है, साउंड की, एग्जॉस्ट की। अभी तो मैं मार्केट में लेके हैं, फोटो ले ले फोटो ले ले। कहाँ से ले, फिर आगे से ले, वहां से ले लेंगे आगे से। तो भाई निखिल को फोटो लेना है अपना, उनकी भाई ले ले, कोई दिक्कत नहीं है। मजा आ रहा भाई बाइक को चलाने में यार, एकदम बढ़िया। भग भी अच्छी रही है, जा भी निकल भी अच्छी रही है। अब ये बात है ना भाई, देखो सूरज कितना बढ़िया लग रहा है भाई, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। और बाइक भग रही है पूरी भाई बढ़िया तरीके से। और भाई प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और कमेंट करा करो भाई किसके ऊपर अपना वीडियो चाहिए भाई, क्योंकि जभी तो पता लगेगा मुझे यार किसके ऊपर वीडियो बनाए। और एग्जॉस्ट तो मैंने इसका ऐसा करवा दिया ना, कोई सोच भी नहीं सकता यार। छिप गया ले यहाँ पे आके, तू कह रहा है यहाँ पे अच्छा आएगा। चलो ऊपर चलेंगे, इसके फ्लाईओवर के ऊपर चलेंगे हैं, फ्लाईओवर से ऊपर निकल लेंगे, ठीक है। उसमें चलेंगे निखिल मार्केट में, जब देखियो क्या नाम है रिएक्शन कितना तगड़ा होगा। और भाई सूरज देखो कितना तगड़ा लगा गया हुआ है लड़का। आकाश भी नहीं आया, और अपना एक भाई है नोएडा वाला अक्कू, वो भी नहीं आया। गहलोत है वो, उसका नाम है, इंस्टा आईडी है अक्कू गहलोत के नाम से भाई। तो जाके फॉलो करो एक बार भाई को, वो भी वीडियो बनाता है अच्छी। हाँ निकल जाएगा अपन तो निकल ही जाएगा, अपन की दिक्कत नहीं है। अबे चला लो भाई, पटाखे नहीं मारेगी। चल पहले घर चलते हैं, है नहीं, पहले घर चलते फिर आएंगे जूस पीने। पब्लिक पहले हट जा, पता ना क्या आंधी आ रही है। अरे पीयूष भैया की दुकान खुल रही है क्या, देख के आएंगे एक बार। अगर पीयूष भैया की दुकान खुल रही होगी तो भाई घर चलते हैं अपन। देख के आते हैं पहले एक बार पीयूष भैया की दुकान खुल रही है। अब कुत्ते पड़े करेंगे पीछे, ना अब पड़े करेंगे भाई, पड़ जा पीछे। हाँ क्योंकि सुबह को मैं जाऊँ ना जब पीछे पड़ा है कुत्ते। भाई ये ब्रेकर मुझे सबसे गंदा लगा है, सबसे गंदा ब्रेकर लगा है मुझे ये वाला। देखिए रे कुत्ते पीछे पड़ जा। एक और एम्प्टी खड़ी है, आज तो डर जा। बेटे भैया की दुकान खुल रही है। भैया कुछ काम कर रहे हैं भाई। भाई ये खड़ी हमारी वाली बाइक, छोटी वाली देखो, ये खड़ी ये खड़ी ये खड़ी ये खड़ी, एक यामा खड़ी है। कैसे भैया बोर्ड बना रहे हो आज? चलो भाई अभी हाँ, आज तुम ये वाला भैया ने कैंची ले रखी है भाई हाथ में काटने को, आज भी काटने को तैयार है भैया। ओ भाई देखो लाइट कितनी सारी लग रही है, ये वाली ये वाली ये वाली, शीशे वीशे। ओ भाई वो भी लिया है प्रोजेक्टर, फुल तैयारी चल रही है भाई दुकान में। सामान में भैया ने माल घर पे रख रखा, आज या कल में लगा देंगे पूरा। और बाइक किसी को भी मॉडिफाई करवानी हो, कौन सी RX? हाँ बोवर बनानी है, बनाओ यार उसे, उसमें मजा आएगा बनाने में जब बनेगी। जब ये क्या है, हॉर्न है वो ऊपर वाला?
अच्छा 4 व्हीलर का है भाई। भैया ने कर दिया काम शुरू। देख भाई ये वाली बाइक जो है ना भैया ने बना रखी है, ये वाली। और 1 hour later. क्या ना एग्जॉस्ट बढ़िया लग गया इसमें, लगाया क्या हमने इसमें जुगाड़ पानी कर दिया है बढ़िया तरीके से। और चलते हैं भाई अभी। ऐसे देखेंगे पब्लिक वो पता ना क्या जा रही है, क्योंकि आवाज़ इसकी इतनी प्यारी होगी अब, बड़ी प्यारी। देख वो लड़का भी देगा, ताऊ भी देख रहा है। ये तो है ही यार। चश्मा लेगा क्या? ऐनक, ऐनक लेंगे, ऐनक पहले लेंगे। पैंट वो वाली अपने फॉर्मल वाली पैंट लेनी है 2-4 करते बंद। आज सिनेमैटिक में वीडियो बनाएंगे। तो कौन सी दुकान है? ये वाली दुकान है। तो गाइस हेलो, आ जाओ भैया। अभी ठोक देता मेरे में भाई, मुझे लेने 2-3 फॉर्मल पैंट। आए ना भी अभी अगर आ जाओ भैया, पैंट चाहिए फॉर्मल। कमर यू खड़ा। तो भाई मैंने 2 पैंट सजेस्ट करी हैं, एक ये वाली और एक ये वाली, क्योंकि मुझे चाहिए फॉर्मल पैंट, क्योंकि यार ऑफिस में थोड़ा काम रहता है। तो देखता हूँ पहले ट्राई करके इन्हें कि कैसी आ रही हैं। बंद कर दे, नंगा थोड़ी ना दिखाएगा तू। ऊपर से है पूरी फुल। लाती भी नहीं तो फिर भी यार ले फोन पकड़ पहले तो। भाई क्या गाड़ी है, वाह। ऐसी गाड़ी मैंने पहली बार देखी है भाई। कपड़े खरीद लिए हैं, 2 जोड़ी पैंट लिए हैं बस तुम्हारे भाई ने, और अपनी बाइक वो खड़ी। चलते हैं पहले कुछ खाएंगे यार, भूख लग रही है तेरी कसम। पहुंचेगा जूते भी ले क्या? बजरिया चलने, जूते देख के आएंगे वहाँ पे। कैसे अपन आ गए घर, और फाइनल आवाज़ ना मैं सुनाता हूँ, देखो तुम्हें। आप बाइक की क्या आवाज़ हो रही है? अरे मम्मी देख गाली, मम्मी आ रही है ऊपर, मम्मी गाली बन जाएगी। ये देख मजा आ रहा है, गुड फीलिंग। तो बिना साइलेंसर के, मतलब बिना एग्जॉस्ट लगवाए तुम साइलेंसर में बारिश पानी करवा सकते हो, और मज़ा आ रहा है। मैं मार्केट में लेकर निकला ना, पब्लिक रिएक्शन इतना तगड़ा ना, अब क्या जा रही है क्या जा रही है। बिना एग्जॉस्ट के ना सबसे बढ़िया आवाज़ आई है, बिना एग्जॉस्ट के अच्छी आवाज़ आ रही है। और अब चलते हैं हम, पहले वीडियो एडिट कर लेते हैं और आज का व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। स्टे ट्यून इन द व्लॉग। तू भी देखेगा तो भाई स्टे ट्यून इन द व्लॉग। और व्लॉग को भाई पूरा देखना। आज बस कुछ नहीं करा, बस वैसे ही घूमे थे, और घूम घूम के एक मैंने ये गोकू बनवाया अपना दोस्त, बहुत प्यारा दोस्त है भाई। और ये लिखवाया था, वाइज़र लगवाया था। वाइज़र लगवाना ज़रूरी लगा मुझे, उनकी अच्छा लगेगा, लगवा लेते हैं। तो भाई व्लॉग को एंड करते हैं यहीं पर। बाय बाय, टाटा, टेक केयर।